नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक। आपके साथ मैं हूं सईद अंसारी। स्वागत है आप सभी का खबरदार। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में बेहद कम अंतर से हारी हिलरी क्लिंटन ने मुंबई में इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में चौंकाने वाला दावा किया है। अमेरिका की पूर्व फर्स्ट लेडी हिलरी क्लिंटन ने कहा है कि रूस की वजह से राष्ट्रपति चुनावों में उनकी हार हुई। हिलरी ने यह भी कहा कि रूस अमेरिका को बांटने की कोशिश कर रहा है। तो आइए हम आपको सुनवाते हैं हिलरी क्लिंटन का वो हैरान कर देने वाला बयान। एंड इट सीम्स दैट योर लॉन्ग वॉक्स एंड शार्डने यू गॉटन ओवर द इलेक्शंस। यस यस, इट्स ट्रू। कैन यू टेल अस अ लिटिल मोर स्पेसिफिकली व्हाट डू यू इंटेंड टू डू इन द फ्यूचर? व्हाट इज इट द actual practical steps you see your role in American politics at this stage? Well, I think, as I alluded to in my remarks, this is a time when people in all walks of life have to not only defend democracy but work to make it more effective, because some of what is happening, speaking for the United States, is that our democratic system has been captured by very powerful interests and by an extraordinary amount of money that is flowing into the system. And it has therefore distorted it often away from the real needs that people feel about themselves and their families, their jobs, their health care that have to be addressed. So I'm going to be speaking out, writing. Another book is in the works to talk about what individuals can do, because otherwise it can seem so overwhelming. You know, after the November 2016 election, so many people were devastated, and I tried to encourage people not to give up, not to give in, but to, you know, keep speaking out. And millions have, and now we hope that we can be organized to win some elections in November and begin to pull our country back to more of a balance. I should hasten to say that I do not have any problem with policy difference debates. You know, those are fair game. You may prefer one approach to health care or how best to deal with climate change or even, you know, taxes. And all of that is grist for the Democratic mill. But what I worry about is that we're not having debates. We are basically moving toward a one-party system that is now dominant in Washington. And there's very little opportunity to engage in a fact-based, evidence-based discussion. So I'm going to continue to raise these issues as often and as, you know, in many places as I can. I also have started a new organization called Onward Together, which is helping to fund and establish groups primarily of young people who are filled with energy and want to get out there and get young people elected. They want to take on issues. So I will be trying to mentor a lot of young people and a lot of young women in particular to encourage them to get involved in politics. And finally, you know, I will continue the work that I just absolutely believe in on behalf of women and girls in my own country and around the world, because although we've made progress, there are still too many girls and women who are left out and left behind, who are marginalized and sidelined. And it's not just a question of opening the doors, changing the laws. It really is about how we build young people, young girls and young boys, who are confident, who are empathetic, because we need them to keep our democracies going. They need to be able to believe in this enormous risk, this great adventure that India took decades ago and the United States took centuries ago, to try to bring people of great differences together in common cause. And what I fear from the interference in the elections that we saw meant to turn people against each other is that we're all vulnerable. You know, we all have different religions, we have different ethnicities and races. India is the most pluralistic, you know, nation on earth and the most pluralistic democracy. We obviously are very much so ourselves. And think about what mischief makers, what adversaries could do with social media
to set Indians against one another the way that they did setting Americans against one another. So we've got to be alert and vigilant, and we need more people, especially I would argue young people, to step up and say, I may not agree about everything, but I'm going to defend democracy, defend freedom, defend our diversity, and we're going to have to work together to get results so that people will understand why that's so critically important. इंडिया टुडे के एडिटर इन चीफ अरुण पुरी के साथ हिलरी क्लिंटन का ये एक्सक्लूसिव इंटरव्यू आप सुन रहे थे, जिस पर उन्होंने रूस पर आरोप लगाए हैं। और अब खबरदार में हम बात करेंगे आतंक के उस सबसे बड़े आका की जो राजनीति में एंट्री के लिए तैयार बैठा है। हम बात कर रहे हैं हाफिज सईद की। हाफिज को पहले सिर्फ पाकिस्तानी शासन और फौज का साथ था, आज तक पाकिस्तान का कानून भी उस आतंकवादी के समर्थन में। पहले हाफिज को अदालत से पार्टी के रजिस्ट्रेशन की मंजूरी मिल गई और अब हाफिज ने राष्ट्रपति के अध्यादेश को रद्द कर दिया है। अदालत से ये गुहार भी लगाई है, पाक के राष्ट्रपति ने हाफिज के संगठनों के खिलाफ हो रही कार्रवाई को मंजूरी देने के लिए अध्यादेश जारी किया था। सिर्फ इंडिया और इसराइल नहीं, मगरब के मुल्क भी पाकिस्तान के एटमी मिसाइलों की जद में। तुम सारे अमेरिका को कबूल हो, हम अमेरिका को कबूल नहीं हैं। ये फर्क है हमारा और तुम्हारा। आकाओं ने आका को दिया बुलंद कर दिए हाफिज के हौसले। पाकिस्तानी हुक्मरानों ने करीब साल भर तक दुनिया के सबसे बड़े आतंकी को नजरबंद रखने का खूब स्वांग रचा। उसकी खातिरदारी में शायद ही कोई कमी रही होगी। नापाक मंसूबों का ब्लूप्रिंट तैयार करने में भी पूरी मदद मिलती रही। हाँ, इतना जरूर था कि जब तक वो बंद कमरे में रहा उसकी बोलती बंद रही, लेकिन वो जैसे ही बाहर आया उसके दिमाग में तैयार हो रही खूंखार साजिशों और गंदी जुबान का खतरनाक कॉकटेल सामने आने लगा है। ट्रंप कहता है हाफिज सईद मुझे पाकिस्तान में चलता फिरता नजर नहीं आना चाहिए, गिरफ्तार करो, नजर बंद करो, मीडिया इसका बंद करो। ये हुक्मनामा वाशिंगटन से इस्लामाबाद को आता है और इस हुक्म के निकलवाने में मोदी जा जाके मिन्नतें करता है। ये आज के हालात हैं। हम अपने रब का शुक्र अदा करते हैं कि ट्रंप नाकाम, मोदी नाकाम, आज फिर अल्हम्दुलिल्लाह हम फैसलाबाद में धोबी घाट में खड़े हैं। नजरबंदी से बाहर आने के बाद आतंक के सबसे बड़े सौदागर ने पाकिस्तान के लाचार और लचर कानून को ढाल बनाया और सुनिश्चित करवा लिया कि उसे अब किसी कोठरी में बंद नहीं रखा जाएगा, चाहे वो काल कोठरी हो या गेस्ट रूम की कोठरी। नापाक कानूनी घोड़े पर सवार होकर ठेंगा दिखाने लगा सबसे बड़ा आतंकी। हाफिज सईद ने पाकिस्तान के बेदम कानून को अच्छी तरह परख लिया है और शायद ये भी समझ लिया है कि पाकिस्तानी हुकूमत उस पर शिकंजा कसने के लिए अदालत से जंग नहीं लड़ेगी। तभी सबसे बड़ा आतंकी कोर्ट की मदद लेकर अपने ऊपर कस रहे शिकंजे को उखाड़ फेंक रहा है। हाफिज सईद ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में राष्ट्रपति के अध्यादेश को चुनौती दी। अध्यादेश जारी किया गया है पाकिस्तान के आतंक विरोधी कानून यानी एटीए में बदलाव के लिए। एटीए में बदलाव इसलिए किया गया है ताकि हाफिज के उन संगठनों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके जिस पर संयुक्त राष्ट्र ने सवाल उठाए। अध्यादेश जारी किए जाने के बाद पीओके और पंजाब में हाफिज की 148 प्रॉपर्टी जब्त कर दी गई। अब लश्कर के कैप्टन को उम्मीद है कि हाई कोर्ट अध्यादेश को खारिज कर देगा और एक बार फिर उसके पैर सातवें आसमान पर होंगे। पाकिस्तान एक अद्भुत देश है जहां आतंकवादी खुलेआम सरेआम बिना भय के बहुत सम्मान के साथ वहां जी सकते हैं, जबकि विश्व में उनके अगेंस्ट लुकआउट नोटिसेस हैं, मोस्ट वांटेड का दर्जा है उन पर, लेकिन पाकिस्तान जैसे देश में ऐसा लगता है कि वो सम्मान के साथ जी सकते हैं और बिना भय के जी सकते हैं। अद्भुत बात है और इसका तो जवाब पाकिस्तान को ही देना पड़ेगा।
दरअसल हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की टीम इस्लामाबाद पहुंची ये जानने के लिए कि आतंकवादियों और आतंकवादियों के संगठनों के खिलाफ पाकिस्तानी हुकूमत क्या कार्रवाई कर रही है। संयुक्त राष्ट्र की टीम ने घूमने और जांचने के बाद पाकिस्तान को हाफिज के जमात उद्दावा और फलाह इंसानियत के खिलाफ कार्रवाई की चेतावनी दी। अब पाकिस्तान क्या करता, अध्यादेश जारी करके कार्रवाई करनी पड़ी। दरअसल पाकिस्तान भी मजबूर है क्योंकि उसे पता है कि अगर जमात और फलाह इंसानियत पर जून से पहले कुछ ठोस कार्रवाई नहीं होती तो पेरिस में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बैठक का फैसला उसके खिलाफ होगा और आतंकवाद से लड़ने के नाम पर मिलने वाले पैसे बंद हो जाएंगे। लेकिन अब लगता है कि पाकिस्तान की अदालत से आतंक के आका को एक बार फिर राहत मिलेगी। अभी दो दिनों पहले ही पाकिस्तानी कोर्ट ने लश्कर के आका की सियासत में एंट्री का रास्ता साफ किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसकी सियासी पार्टी के रजिस्ट्रेशन का ऑर्डर दिया है। भले ही हाफिज सईद के सिर पर अमेरिका ने 50 करोड़ का इनाम रखा है, भले ही दुनिया उसे आतंकवादी मानती है और भले ही भारत हाफिज सईद को मुंबई हमले का मास्टरमाइंड कहता है, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तय कर दिया है कि वो एक दिन पाकिस्तान का प्रधानमंत्री भी बन सकता है। आप सोच सकते हैं कि पाकिस्तान में आतंकवाद और आतंकवादियों की क्या हैसियत है। मुमकिन है हाफिज को कोर्ट से मिली ये राहतें भी पाकिस्तानी हुकूमत का दांव हो। ये भी मुमकिन है कि कोर्ट से आतंक के आका को मिल रहा समर्थन दुनिया की आंखों में धूल झोंकने के लिए पाकिस्तानी हुक्मरानों की कोई चाल हो। आज तक ब्यूरो। पाकिस्तान के पालतू हाफिज के बाद अब बात पाकिस्तान के मेहमानों की। पाकिस्तानी उच्चायोग ने इस साल फिर से पाकिस्तान दिवस पर अलगाववादियों को न्योता दिया है। अलगाववादियों पर पाकिस्तान के इस प्रेम पर बीजेपी आग बबूला है और नेशनल कॉन्फ्रेंस समर्थन कर रही है। पत्थरबाजों का समर्थक कौन? हुर्रियत। आतंकवादियों का हिमायती कौन? हुर्रियत। घाटी में बवाल का दूसरा नाम कौन? हुर्रियत। कश्मीर की आजादी की आवाज कौन? हुर्रियत। पाकिस्तान का पैरोकार कौन? हुर्रियत। तो फिर पाकिस्तान क्यों ना दे अपने हुर्रियत नेताओं को न्योता? हर साल की तरह इस बार भी दिल्ली में पाकिस्तान के उच्चायोग ने पाकिस्तानी दिवस के आयोजन का फैसला किया तो कश्मीर घाटी में मौजूद अपने खास दूतों को भी बुलावा भेजा। तारीख 23 मार्च की तय की गई है और पैगाम भेज दिया गया है, लेकिन इस पैगाम ने बीजेपी को आग बबूला कर दिया है। जम्मू कश्मीर की सत्ता की आधी हिस्सेदार बीजेपी ने हुर्रियत को न्योते पर सवाल उठाए, लेकिन वहीं सूबे की विपक्षी पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस पाकिस्तानी उच्चायोग का खुलकर समर्थन कर रही है और इस न्योते में घाटी में अमन का रास्ता तलाश रही है। आपको लगता है कि वो जाकर वहाँ पे हमारी हमारी बात करेंगे? हमारे जो मसाइल हैं, हम मसले कश्मीर के हवाले से जो वो बातचीत वहाँ करेंगे वो अच्छी बात होगी और हम चाहते हैं कि बातचीत से मसला हल हो जाएगा। अब चलिए आगे बढ़ने से पहले आपको हुर्रियत को पाकिस्तानी न्योते का समर्थन करने वाले अकबर लोन के बारे में बताते हैं। ये वही महाशय हैं जिन्होंने अपने पाकिस्तान प्रेम के प्रदर्शन के लिए विधानसभा को चुना था। जी हाँ, ये वही अकबर लोन हैं जिन्होंने सरेआम विधानसभा में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए थे। बहरहाल हुर्रियत के लिए नेशनल कॉन्फ्रेंस का प्यार कोई नया नहीं है। पार्टी के आला नेता कई बार अलगाववादियों की वकालत कर चुके हैं, लेकिन सवाल ये कि क्या हुर्रियत नेताओं को पाकिस्तानी उच्चायोग के कार्यक्रम में शामिल होने की इजाजत देनी चाहिए? सरकार के पास दो क्लियर ऑप्शंस हैं। हुर्रियत हर प्रकार से एक्सपोज हो चुका है। पाकिस्तान के लिंकेज, हाई कमीशन के लिंकेज उनके साथ लोगों के सामने रख दिए गए हैं। गवर्नमेंट शुड नाउ एक्ट वेरी टफ और हुर्रियत को क्लियर वार्निंग दिया जाए कि वो अगर दिल्ली आते हैं तो उनको अरेस्ट कर लिया जाएगा। पिछले साल यानी 2017 में पाकिस्तानी उच्चायोग में आयोजित कार्यक्रम में हुर्रियत नेताओं को शामिल करने से रोका गया था। कार्यक्रम से पहले सैयद अली शाह गिलानी, मीर वाइज उमर फारूक और शब्बीर शाह जैसे अलगाववादियों को घाटी में हिरासत में लिया गया था और जो दिल्ली पहुंचे थे उन्हें एयरपोर्ट पर रोका गया था।
इस साल तो अलगाववादियों की कई दूसरी नापाक हरकतों के सबूत भी सरकार के पास मौजूद हैं। इस बात के पुख्ता सबूत हैं कि घाटी में अपने नापाक मंसूबों को अंजाम देने के लिए पाकिस्तान किस तरह अलगाववादियों का इस्तेमाल कर रहा है। आज तक के खुलासे के बाद टेरर फंडिंग केस में NIA के पास अलगाववादियों का पूरा चिट्ठा मौजूद है। पाकिस्तान दिवस पर पाकिस्तान किसी को न्योता दे ना दे, लेकिन अलगाववादियों को निमंत्रण देना नहीं भूलता। ऐसे में सवाल ये कि आखिर कहीं ऐसा तो नहीं कि इस खास दिन को पाकिस्तान ने किसी खास मकसद के लिए मुकर्रर किया हो। दिल्ली से गीता मोहन के साथ शुजाउल हक, श्रीनगर, आज तक। भारत और फ्रांस के बीच 14 समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। दोनों देशों ने एक दूसरे को ये वादा किया कि वो रक्षा क्षेत्र से लेकर शिक्षा के क्षेत्र में मिलकर काम करेंगे। दोनों देशों के बीच हुए समझौतों के बाद ये उम्मीद की जा रही है कि हिंद महासागर को लेकर चीन की ख्वाहिशों को बड़ा झटका लग सकता है। चार दिनों के दौरे पर भारत आए हैं फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और साथ लाए हैं ढेरों उम्मीदें, हजारों सपने और दोनों देशों के रिश्तों में बेहतरी के सैकड़ों आइडियाज। सुबह सबसे पहले शांति के सबसे बड़े दूत महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि दी और फिर दोनों देशों के बीच 14 समझौतों पर मुहर लगा दी। शिक्षा से लेकर रक्षा क्षेत्र में हुए समझौतों के मुताबिक भारत और फ्रांस अपने नेवल बेस को एक दूसरे के युद्ध पोतों के लिए खोलेंगे। भारत की डिग्री अब फ्रांस में भी मान्य होगी। दोनों देश एक दूसरे की गोपनीय जानकारी लीक नहीं करेंगे। दोनों देशों के बीच $16 अरब के समझौतों पर हस्ताक्षर हुए। एक समझौता एक दूसरे की शिक्षा योग्यताओं को मान्यता देने का और दूसरा हमारी माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पार्टनरशिप का है। ये दोनों समझौते हमारे देशवासियों के, हमारे युवाओं के बीच करीबी संबंधों का फ्रेमवर्क तैयार करेंगे। भारत और फ्रांस के बीच रक्षा क्षेत्र में हुए समझौतों को साउथ चाइना सी के लिए काफी अहम माना जा रहा है। चीन हिंद महासागर में अपना दबदबा बनाने की फिराक में है, जो हिंदुस्तान के लिए बड़ी सिरदर्दी साबित हो सकता है। लेकिन अब फ्रांस ने भारत को उम्मीदों की नई किरण थमा दी है। हिंद महासागर में फ्रांस का एक द्वीप है जिसका नाम री यूनियन है। यह द्वीप चीन की हरकतों पर नजर रखने के लिए काम आ सकता है। फ्रांस के साथ भारत के रिश्ते दिन ब दिन मजबूत होते जा रहे हैं और प्रधानमंत्री मोदी उनमें बड़ी भूमिका निभा रहे हैं। मोदी की आइडिया के बाद शुरू हुए अंतर्राष्ट्रीय सोलर सम्मेलन में फ्रांस की भागीदारी से रिश्ते और मजबूत होंगे। आज तक ब्यूरो। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने नॉर्थ कोरिया के नेता किम जोंग उन से मुलाकात के लिए हामी तो भर दी है, लेकिन क्या यह फैसला उनके गले की भांस बनने जा रहा है? कहीं अमेरिकी प्रशासन इस मुलाकात को लेकर किसी दुविधा में तो नहीं आ गया है? और ये सवाल हम यूं ही नहीं पूछ रहे। दरअसल व्हाइट हाउस ने कहा है कि दोनों नेताओं की मुलाकात तभी होगी जब नॉर्थ कोरिया ठोस कार्रवाई करेगा। ये ठोस कार्रवाई क्या होगी अमेरिका ये तो नहीं बता रहा है, लेकिन ये जरूर कह रहा है कि उत्तर कोरिया ने परमाणु हथियार त्यागने का वादा किया है। लेकिन क्या नॉर्थ कोरिया भी ऐसा करेगा? क्या इसी वजह से अब अमेरिका ट्रंप किम की मुलाकात पर शर्तें लगा रहा है? उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन से मुलाकात का न्योता स्वीकार कर क्या अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ट्रैप में फंस गए हैं? वैसे तो किम से आए बातचीत के न्योते को स्वीकार करने वाले डोनाल्ड ट्रंप ने ट्विटर पर लिखा, नॉर्थ कोरिया से समझौते की प्रक्रिया जारी है और अगर ये पूरी हुई तो ये दुनिया के लिए बहुत अच्छा होगा। समय और जगह तय की जानी बाकी है। लेकिन व्हाइट हाउस ने साफ कहा है कि किम ने परमाणु हथियारों को त्यागने का वादा किया है और राष्ट्रपति ट्रंप से उनकी मुलाकात तभी होगी जब वो ठोस कदम उठाएंगे। The president will not have the meeting without seeing concrete steps and concrete actions take place by North Korea. So the president would actually be getting something and frankly the world would be getting something. व्हाइट हाउस की शर्त के क्या मायने हैं? क्या किम के साथ बातचीत के लिए अचानक तैयार होने के ट्रंप के फैसले के बाद अमेरिकी प्रशासन को किम की कूटनीति समझ आई है?
दक्षिण कोरिया के विंटर ओलंपिक और फिर दोनों कोरिया के बीच हुई बातचीत के बाद उनके बीच तनाव तो कम हुआ है, लेकिन नॉर्थ कोरिया के परमाणु कार्यक्रम जस के तस है। But he said that he's, you know, happy to go meet with Kim Jong-un with no preparation, and all of the Korean experts in our government have left. So it's more troubling now to see this shoot from the hip kind of behavior that we're seeing now in the Oval Office. क्या ट्रंप से मुलाकात के लिए नॉर्थ कोरिया किसी सूरत में परमाणु तकनीक को नष्ट करेगा? अलबत्ता ट्रंप से किम की मुलाकात के बाद दुनिया में अलग थलग उत्तर कोरिया को कूटनीतिक स्वीकार्यता जरूर मिल सकती है। अमेरिका ने साफ तौर पर कहा है कि बातचीत का असली मुद्दा है कि किम को फोर्स किया जाए कि डीन्यूक्लियराइज किया जाए और अपने मिसाइल टेक्नोलॉजी को रील बैक किया जाए। वो फ्रीजिंग की बात नहीं कर रहे, और किम जोंग ने भी साफ तौर पर कहा है वो ड्यू न्यूक्लियराइजेशन के लिए तैयार है। इस माफिक के पहली बारी नॉर्थ कोरिया नहीं बोल रहा, इस माफिक की 3-4 पहले भी एग्रीमेंट हुई है, हर बारी उस एग्रीमेंट को रिसेंड किया है, धोखा हुआ है। इस बारी जो है ट्रंप वो यकीन करेगा कि किसी प्रकार का कोई धोखा ना हो। नॉर्थ कोरिया को एक न्यूक्लियर स्टेट माना जाना चाहिए और साथ उनको इसमें से उनका जो रिस्पॉन्सिबल कंट्री बनाना चाहिए, और उसके अलावा जो सेफ गार्ड्स और जो इंस्पेक्शंस उनको लाने के लिए कोशिश करना चाहिए। यही सबसे बेहतर होगा अगर नॉर्थ कोरिया करना होगा तो। डोनाल्ड ट्रंप पहले अमेरिकी राष्ट्रपति हैं जिन्होंने उत्तर कोरिया के नेता से मिलने की हामी भरी है। साल 2000 में बिल क्लिंटन जब राष्ट्रपति थे तब अमेरिका की विदेश मंत्री मैडलिन अलब्राइट ने उत्तर कोरिया में जाकर तत्कालीन नेता किम जोंग इल से मुलाकात की। क्लिंटन नॉर्थ कोरिया से मिसाइल कार्यक्रमों पर समझौता करने के लिए प्योंगयांग जाने पर विचार कर रहे थे, लेकिन उन्होंने पहले अपने विदेश मंत्री को भेजा, और जब साफ हो गया कि नॉर्थ कोरिया अपने मिसाइलों को नष्ट नहीं करेगा तो क्लिंटन ने नॉर्थ कोरिया के नेता से मुलाकात का इरादा छोड़ दिया। क्लिंटन के बाद अमेरिकी राष्ट्रपतियों में जॉर्ज डब्ल्यू बुश और बराक ओबामा भी कभी सीधी बातचीत के लिए नॉर्थ कोरिया पर भरोसा नहीं कर सके। ऐसे में क्या कूटनीति को लेकर डोनाल्ड ट्रंप की ये अपरिपक्वता है कि उन्होंने तुरंत किम से मिलने की हामी भर दी? चाइना को भी नजर आना शुरू हो गया और रशिया को भी नजर आना शुरू हो गया कि अमेरिका के किम प्रेसिडेंट ट्रंप जो है कुछ भी कर सकता है। द वेरी फैक्ट वो कुछ भी कर सकता है, इसलिए उसको बड़ी सीरियसली रीड किया जा रहा है। वो इतनी सीरियसली उसकी परवाह नहीं करते, अगर उनको ओबामा होता तो परवाह नहीं करते, क्योंकि उनको यकीन था जो गरजते हैं सो बरसते नहीं, इसके गर्जन के पीछे कुछ भी हो सकता है। किम से मुलाकात को राजी होने के ट्रंप के फैसले के बाद अमेरिका में ये बहस भी उठी कि क्या ट्रंप इस फैसले से मीडिया को नया मुद्दा देना चाहते थे, क्योंकि वो एक फॉरेन स्टार से खुद के संबंधों पर बहस रोकना चाहते थे। हालांकि व्हाइट हाउस अब किम ट्रंप की संभावित मुलाकात को एक सोचा समझा कदम बता रहा है। व्हाइट हाउस ये दावा कर रहा है कि नॉर्थ कोरिया से अमेरिका का हाथ मिलाना कमजोरी नहीं होगी। Look, we're working on the determination of the time, but let's not be lost in the fact that this didn't happen overnight. This maximum pressure campaign and this process has been ongoing since the president first took office. वैसे तो ट्रंप और किम की संभावित मुलाकात का दक्षिण कोरिया, चीन, जापान और भारत जैसे देशों ने स्वागत किया है, लेकिन मुलाकात अगर हुई तो उसका नतीजा क्या होगा ये ज्यादा अहम सवाल है। दो नेता जो किसी भी हद तक बयानबाजी करने या कदम उठाने के लिए जाने जाते हों, वो क्या दुनिया को शांति का नया मॉडल दे पाएंगे? गुरुग्राम से नीरज वशिष्ठ और जितेंद्र बहादुर सिंह के साथ अनन्या बनर्जी, दिल्ली आज तक। डोनाल्ड ट्रंप और किम जोंग उन एक दूसरे पर निजी हमले भी करते रहे हैं। दोनों ने एक दूसरे को नष्ट करने की धमकी भी दी थी, लेकिन अगर दोनों की मुलाकात हुई तो वो एक दूसरे से नजर कैसे मिला पाएंगे? ২০১৮ का साल जब शुरू हुआ था तब उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन का पहला ही भाषण अमेरिका के लिए धमकी भरा था। सुनिए 1 जनवरी को किम जोंग उन ने क्या कहा था।
한국은 결코 나와 우리 국가를 상대로 전쟁을 걸어오지 못합니다. 본토 전역이 우리의 핵 타격 사정권 안에 있으며 핵 단추가 내 사무실 책상 위에 항상 놓여 있다는 것. 이는 결코 위협이 아닌 현실임을 똑바로 알아야 합니다. 김정은 की इस धमकी पर डोनाल्ड ट्रंप का जवाब भी कम डरावना नहीं था. ट्रंप ने लिखा था. उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन ने कहा है कि न्यूक्लियर बटन हमेशा उनकी मेज पर होता है. क्या कोई भुखमरी से तरस रहे उनके शासन को बताएगा मेरे पास भी एक न्यूक्लियर बटन है, लेकिन ये उनके बटन से ज्यादा बड़ा और ताकतवर है. मेरा बटन काम भी करता है. किम और ट्रंप की इस बयानबाजी पर दुनिया ऐसी डरी थी कि न्यूक्लियर ड्रमस्टे क्लॉक 2 मिनट और आगे बढ़ी थी. मतलब दुनिया को परमाणु युद्ध की आशंका और गहरी होती दिखी थी. लेकिन 9 फरवरी को जब विंटर ओलंपिक शुरू हुए तो उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के खिलाड़ी यूनाइटेड कोरिया के झंडे के नीचे कदम ताल करते दिखे. और अब ट्रंप और किम के बीच संभावित मुलाकात को लेकर दुनिया बात करने लगी है. ये वही ट्रंप और किम है जिन्होंने एक दूसरे पर निजी हमला करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी थी. सितंबर 2017 में संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में ट्रंप ने उत्तर कोरिया को नष्ट करने की चेतावनी दी थी. इसके जवाब में किम ने ट्रंप को डोटार्ट कहा, जिसका कोरियाई भाषा में मतलब होता है बूढ़ा और कमजोर. इसके जवाब में ट्रंप ने ट्विटर पर लिखा, किम जोंग उन मुझे बूढ़ा कहकर मेरा अपमान कर रहे हैं, जबकि मैंने कभी उन्हें नाटा और मोटा आदमी नहीं कहा. मैंने उनका दोस्त बनने के लिए बहुत कोशिश की, शायद भविष्य में कभी ऐसा हो सकेगा. साफ तौर पर ट्रंप ने किम को घुमा फिराकर मोटा और नाटा कहा. और क्रिकेटर मोहम्मद शमी मुश्किल में हैं. उनकी पत्नी हसीन जहां ने आज कोलकाता पुलिस को उनके खिलाफ सबूत सौंप दिए हैं. हसीन जहां ने यह दावा किया है कि शमी के दूसरी महिलाओं से अवैध संबंध रहे हैं. उधर शमी का परिवार अब मीडिया के सामने आने से बच रहा है. और इस बीच मोहम्मद शमी ने आज तक से कहा है कि वो कानूनी लड़ाई लड़ने के लिए अब तैयार हैं और पूरा मामला परिवार के बीच ही सुलझाना चाहते हैं. क्रिकेट के मैदान में काफी उतार चढ़ाव देखे हैं. हमारे साथ भारत के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी हैं. शमी, काफी मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं आप. आपकी पत्नी ने आप काफ़ी संगीन इल्ज़ाम आप पे लगाए हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? कुछ नहीं, क्योंकि जो वो इल्ज़ाम लगा चुके हैं इस चीज़ के ऊपर तो ये तो लीगल वे में जाएगा ही उनका. लेकिन मेरी बराबर कोशिश यही है कि मैं अपनी फैमिली को म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से या सेटअप करके हम लोग एक दूसरे के फैमिली का सोच के, बच्चे के लिए सोच के, ये सारा कुछ सोच के हम एक फैमिली की खुशियों को वापस ला सकें तो वो मेरे लिए बहुत बेटर होगा. ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, मुझे याद है आप रिद्धिमान साहा के घर पर थे, वो एक डिनर पे आप दोनों की फैमिली गई हुई थी. वो कितनी पुरानी बात है? लगता है होली से 2 दिन आगे की बात है. मतलब 1 तारीख की, 1 मार्च. हाँ, 30 या 1 मार्च. 28 या 1 मार्च होगी. तो सडनली अचानक से ऐसा क्या हुआ, आपको थोड़ा शॉकिंग लगा? आप लोग एक फैमिली की तरह आप गेट टुगेदर में जा रहे हैं, अचानक से उनको उन्होंने बोला कि उन्होंने आपके मैसेजेस देखे हैं, काफ़ी इलिसिट, बहुत गंदे मैसेजेस थे जो शेयर कर रहे थे, तो आपको थोड़ा शॉकिंग लगा ये सब? शॉकिंग है, क्योंकि ये अचानक से ये चीज़, इतनी खुशियों के बाद एकदम अचानक से ये चीज़, अगर इतने सारे केसेस और इतने सारे आरोप लगते हैं तो किसी के लिए भी शॉकिंग होगा. और अपने डिफेंस में अगर मैं बोलूं कि अगर आप अपने आप को देखते हैं, कैसे डिफेंड करेंगे कि ये सब झूठ है, गलत है? सो अभी तक जो आपने केसेस देखे हैं, क्या आपको देखने से लगता है कि झूठ है, गलत है? ये सबके सामने है ये चीज़. और ये चीज़ जैसे इन लोगों ने FIR की है, ये इसकी ज़रूर जाँच होगी. और मैं भी यही चाहता हूँ कि इन चीज़ों की जाँच हो और ये चीज़ क्लियर की जाए. आप और अब खबरदार अपडेट. फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के भारत दौरे में आज भारत और फ्रांस के बीच 14 अहम समझौते हुए हैं. ये समझौते रक्षा, शिक्षा और रेलवे जैसे क्षेत्रों में हुए हैं. दोनों देशों ने अपने नेवल बेस को एक दूसरे के युद्धपोतों के लिए खोलने का फैसला भी किया है. इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि हमारी सेनाओं के बीच हुए रेसिप्रोकल लॉजिस्टिक सपोर्ट के समझौतों को मैं रक्षा सहयोग के इतिहास में एक स्वर्णिम कदम मानता हूँ. इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में शामिल हुई अमेरिकी राष्ट्रपति पद की पूर्व उम्मीदवार हिलेरी क्लिंटन ने भारत को एशिया का भविष्य कहा है.
उन्होंने कहा कि भारत के लिए उनके दिल में खास जगह है। कॉन्क्लेव में हिलेरी ने यह दावा भी किया कि रूस की वजह से वो राष्ट्रपति पद का चुनाव हारी थी। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि बीजेपी 2019 में दोबारा सरकार बनाएगी। इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में वो यूपीए चेयरपर्सन सोनिया गांधी की बात का जवाब दे रहे थे। कल सोनिया ने कहा था कि अच्छे दिन का हाल भी इंडिया शाइनिंग जैसा होगा। जो कांग्रेस पार्टी लगातार एक के पीछे एक अपने राज गवा रहे हैं, वो त्रिपुरा में एक भी सीट नहीं मिला पाए, वो अगर सोच रहे कि अगले बार 19 में हम आएंगे तो ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने की कहानी होगी। मुझे लगता है इसमें कोई उपयोग नहीं। महाराष्ट्र के कद्दावर नेता नारायण राणे ने बीजेपी का दामन थामा है। सोमवार को वो बीजेपी की तरफ से राज्यसभा का नामांकन भर सकते हैं। उधर राजस्थान में मीणा नेता और विधायक किरोड़ी लाल मीणा बीजेपी में शामिल हुए हैं। उनके छोटे भाई जगमोहन मीणा राजस्थान से बीजेपी के राज्यसभा उम्मीदवार होंगे। आरएसएस ने एक बार फिर से सुरेश भैया जी जोशी को सर कार्यवाह बनाया है। भैया जी जोशी का ये चौथा कार्यकाल होगा। इससे पहले सह कार्यवाह दत्तात्रेय होसबोले को यह जिम्मेदारी दिए जाने की अटकलें थी, लेकिन आज नागपुर में आयोजित प्रतिनिधि सभा की बैठक में भैया जी जोशी को ही सर कार्यवाह बनाने की घोषणा की गई। खबरदार में आज के लिए बस इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। देखते रहिए आज तक। लेटेस्ट खबरों के लिए यू ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले।